ये ड्यूमिडिफायर मेरा 150 लीटर का है। ये यहाँ पे अभी बारिश की वजह से यहाँ पे नमी है, आ गई है, मॉइस्चर आ गया है। तो मॉइस्चर को कम करने के लिए ड्यूमिडिफायर लगाया गया है। अभी आप देखोगे दीवारों पे, देखो पानी जैसा आ गया। अभी यहाँ पे पेंटिंग का काम चल रहा है, लकड़ी का काम चल रहा है, तो उसको सुखाने के लिए जो है ना ड्यूमिडिफायर लगाया गया है। तो उससे अभी क्या होगा, ड्यूमिडिफायर हम कंटिन्यू चलाएँगे तो पूरा ड्राई हो जाएगा।